नमस्कार, मैं डॉक्टर विक्रांत। आज हम कोल्ड एंड कफ के बारे में हम चर्चा करेंगे। सर्दी जुकाम और खांसी बैक्टीरिया वायरस के द्वारा होने वाली बीमारी है जो कि बदलते मौसम के साथ आती है। अमूमन देखा गया है कि सर्दी जुकाम में लोग डॉक्टर के पास जाना पसंद नहीं करते हैं, वो घरेलू उपचार से ही इसको ठीक करना चाहते हैं। जब बीमारी बढ़ जाती है इस अवस्था में डॉक्टर के पास जाते हैं। इसलिए मैं कुछ घरेलू उपचार बताने जा रहा हूँ। सर्दी जुकाम में कुनकुना पानी पीना, हल्दी वाला दूध पीना, शहद, तुलसी, अदरक का काढ़ा, अदरक नमक का काढ़ा, शहद, ये सारी चीज़ें घरेलू उपचार हैं जिनसे सर्दी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन जैसे कि सीतोपलादी चूर्ण, तालीसादी चूर्ण, हरिद्रा चूर्ण, ये सब सर्दी जुकाम में बहुत कारगर हैं। अगर सर्दी जुकाम को समय से ठीक ना किया जाए तो बीमारी बढ़ जाती है। आगे चल के ये कुकर खांसी का रूप ले लेती है। इससे आगे चल के ट्यूबरकुलोसिस भी बन सकता है। इसलिए पेशेंट को कोशिश करना चाहिए कि सर्दी जुकाम को समय से ही ठीक करें। नमस्कार।